ठीक है। सीधा लेट है। प्लीज
टी-शर्ट చూసుకోపోతాము. Quando c'è problema
दोबारा इधर छोड़े, फिर से इधर छोड़े, ठीक है, फिर दोबारा। ये बॉल और एक साइड चलती रहेगी कंटिन्यू, ठीक है ना। अभी एक दिन पहले से कुछ कम हुआ, थोड़ा कम लग रहा है। अभी तो कम है। चलो गहरी सांस लें, धीरे छोड़ें, गहरी सांस लें, धीरे छोड़ें, ठीक है। ऐसा करेंगे, इस तरफ करवट लीजिए, हमारी तरफ इस तरफ, बस। बोलो, ठीक, हाँ। ये वाला है यहाँ पे हाँ। शोल्डर वाला है, यहाँ पे जो मूवमेंट कर रहा है, यहाँ पे छूट रहा है। अभी छुप रहा है, हाँ। ये हो रहा है, अभी तो रुक रहा है। अभी ट्राई करो, ये इसमें मूवमेंट करना है, ये यहाँ का नहीं लग रहा है। हाँ। मूवमेंट यहाँ से उठा रहा है ना, यहाँ पे। यहाँ पे छुप रहा है, हाँ। ठीक है। वही देखो कैसे, कम है। ठीक, हल्का सा इस तरह ये ओवर स्ट्रेच किया करो। बॉलिंग की जैसे बाएं हाथ से बॉलिंग करते हैं हम, तो यहाँ ये यहाँ पे जब ये यहाँ आता है ना, तो ये तब कहीं ओके, ये जो पोजीशन मोशन क्या है, ठीक है, तो हाँ अब होगा कर दो फिर से, कम है। ठीक है। कम है।